बता क्या हुआ? हाँ? अरे काय सांगू काकी, मेरी लव स्टोरी शुरू होने से पहले ही दी एंड हो गई। दोपहर की घड़ी थी, हम दोनों की आग लड़ी थी, आंखों आंखों में एक्शन हुआ, दिल से दिल का कनेक्शन हुआ, इतने में आवाज आई पापा, 7 साल का बच्चा है उसका। देवा, अब ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं, वैजती की जवानी कोई दाम की नहीं।